हेलो दोस्तों, मैं विश्वास गेमिंग लेके हूँ एक और नई वीडियो। आज हम स्नाइपर गेम खेलेंगे दोस्तों। तो चलो हम उसका गेम प्ले करते हैं। उसके गेम का नाम है दोस्तों गनशॉट फायर। गनशॉट फायर वॉर है शायद दोस्तों आगे। तो अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट करना एंड शेयर करना, बेल आइकन को दबाना मत भूलना। तो दोस्तों ये स्टार्ट हो गया, इसको हम प्ले करते हैं। और इसकी सेटिंग है दोस्तों, सेटिंग में थोड़ा सेट कर लेते हैं ना, बहुत है ये। फर्स्ट लेवल खेलेंगे हम इसमें, फर्स्ट लेवल ही अपन खेलेंगे। और ये स्टार्ट हो गया, शायद ये जो निशान है इनको मारना है। ये मैं कहाँ गया दोस्तों, इधर आएंगे शायद। इधर कुछ है, कुछ नहीं। मैं तो फंस गया दोस्तों। कहीं से कोई मार रहा है मेरे को ऊपर से दोस्तों। ये रहा दोस्तों, ये रहा हेडशॉट दोस्तों। इस तरफ आएगा दोस्तों, ये रहा इसका हेडशॉट मारेगा, इसका वेट सुनने लगा दोस्तों। ऊपर जाना है, लेकिन ऊपर कैसे जाएंगे हम? तो यहाँ पे गिर गया, एक और आ गया दोस्तों, इसको भी मारना है हमने। सामने से वो तो हमारे साथ साथ चलेगा दोस्तों। फिर से मारते हैं इसको, देखते हैं छोटा हो तो। ये मर गया दोस्तों। वेव 2 दोस्तों, पता नहीं आज मुझे ज्यादा दोस्तों निकल रहे हैं। इधर भागते हैं, इधर चुपचाप बैठ जाते हैं, देखते हैं वो आता है क्या। कहाँ गया, आजा कहाँ पे है ये दोस्तों? इधर में एक्चुअली गिर गया, इधर में गिरना नहीं था। और रिप्ले करते हैं दोस्तों हम। इस बार बढ़िया खेलेंगे और इस बार गिरना नहीं है हमें। पर दोस्तों को मारना स्टार्ट हो गया। चलते दोस्तों इधर, एक मर गया, इसको मारते जल्दी दोस्तों। मुर्जा नहीं मरा, ये नहीं मर गया दोस्तों। एक और आ रहा उधर से, वो छुप के मार कर रहा है दोस्तों। उसको भी जल्दी सुला देते हैं अपन। वो भी गया दोस्तों, जल्दी से आगे बढ़ते हैं। हेडशॉट पे दोस्तों, ये भी गया। अब लगी नहीं दोस्तों, इसका भी हेडशॉट दोस्तों। और ये हेड आ रहा है, क्रॉस कर देते हैं, लेकिन यू विन दोस्तों, यस। तो दोस्तों ये था आज का गेम। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार, चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना, बेल आइकन को दबाना मत भूलना। थैंक यू दोस्तों।